इससे प्रचंड विनाश का खतरा रहता है। वैज्ञानिकों का प्रयास है कि वो इस खतरे को कम करने के तरीके ढूंढें। नासा और अन्य अंतर्राष्ट्रीय एजेंसीज दुनिया भर में इन एस्टेरॉयडों को घूरने और मॉनिटर करने में लगे हैं। उनका उद्देश्य है कि हमारे पृथ्वी को इस तरह के संकट से बचाया जा सके। तो दोस्तों, एस्टेरॉयड हमारे लिए एक बड़ा चैलेंज है, लेकिन वैज्ञानिकों का संकल्प है इसका सामना करने का। हम सबको भी इस पर ध्यान देना चाहिए और आने वाले समय में होने वाले डेवलपमेंट्स का सही से सामना करना होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।